अमेजिंग सुंदर इंडिया चैनल में हमेशा हम लोग कुछ ना कुछ नया चीज आपको इन्फॉर्मेशन निकाल के देते हैं। कैंडी में ही एक टेंपल है, गडला देनिया टेंपल करके बोलते हैं। इंडियंस बहुत लोग यहाँ पे ये जगह के बारे में कुछ ज्यादा नहीं मालूम है। इवन श्रीलंकन्स होके हम भी स्कूल में पढ़े हुए हैं, लेकिन ज्यादा कुछ इन्फॉर्मेशन मुझे भी पता नहीं है। तो हमने इन अंदर एक अपना साहब है, तो उनसे ये सब पूछते हैं ये टेम्पल के बारे में, इसमें इंडियंस और श्रीलंका का क्या संबंधी है, ये हम उनसे पूछ लेते हैं। आई वन महात्मया खाऊदा पिटू पोडा विस्तर किया ना पुरा अंदर මේ විහාරස්ථානේ තමයි ගඩලාදිනේ රජමහ විහාරය කියලා කියන්නේ. ගඩලාදිනේ කියලා නම හැදිලා තියෙන්නේ පහළ දිනිය කියලා ප්‍රදේශයක් තියෙනවා. එයින් ගල් කොටස් ගණන් තමයි මේ විහාරස්ථානේ හැදලා තියෙන්නේ. දෙනියෙන් ගල් ගෙනාප නිසා මුලින් ගල් ආදිනේ කියලා පසු ගඩලාදිනේ කියලා ප්‍රසිද්ධ වෙලා තියෙනවා. ඒතර විහාරස්ථානේ කරවලා තියෙන ගම්පලි යුගයේ 4 වෙනි ගුණක බව රජුණන් කාලේ. ඉතින් මේ විහාරස්ථානේ කරවන්න ප්‍රධාන හේතුව තමයි රජතුමාගේ සහෝදරේ පැවිදිලා තියෙන පළවෙනි ධර්ම කීර්තිය හඳුරු කියලා. උන්වහන්සේ කාලයක් ඉන්දියාවේ ඉඳලා ලංකාවට වැඩියට පස්සේ රජතුමා කැමති වෙලා තියෙන විහාරස්ථානයක් හදලා පූජා කරන්න. ඒ නිසා තමයි විශාල කළුගල් තලාවක් මත මේ විහාරස්ථානේ හදලා පූජා කළා තියෙන්නේ පළවෙනි ධර්ම කීර්ති හඳුරන්න. විශේෂත්වය තමයි මේ විහාරස්ථානේ නිර්මාණය කරන්න ඉන්දියාවේ ගෝවකෙන් ප්‍රදේශයෙන් ගල්වඩුව දහසක් ගෙන්නලා ලංකාවේ හිටපු කට්ටියත් එක්ක එකතු වෙලා අවුරුදු 30ක් කල් ගත කරන විහාරස්ථානේ සම්පූර්ණ වැඩනිම කරන්න. ඉතින් ප්‍රධාන ගෝ නිර්මාණ ශිල්පියා තමයි ගණේෂ්වරාචාර්ය ශිල්පියා. එයා තමයි විහාරස්ථානේ ප්‍රධාන ගෝ නිර්මාණ ශිල්පියා හැටියට වැඩ කරලා තියෙන්නේ. ඉතින් බැලූ බැල්මට බෞද්ධ විහාරයක් වුණාට Hindu කෝවිල් ක්‍රමයට තමයි විහාරස්ථානේ නිර්මාණය කරලා තියෙන්නේ. දකුණු ඉන්දියාවේ South Indian મંદિર जैसा बनाया हुआ है, ठीक है। इंडियावे विजयनगर के गृह निर्माण शिल्पेट अनुता में विहारस्थानी निर्माण विजयनगर। तो विजयनगर का मतलब आंध्र प्रदेश में होते हैं विजयनगर। तो साहब ने अभी हमको बताया है विजयनगर का जो आर्ट है, स्कल्पचर सिस्टम है, यही इधर रखा हुआ है। मतलब आंध्र प्रदेश का कनेक्शन है ये जगह का आर्ट्स के लिए। प्रधान वसे में विहारस्थान कोटस तुना මේ ඉස්සරහා කොටස් කියන පිට මණ්ඩපය කියලා පිට මණ්ඩපය පිට මණ්ඩපය දෙවෙනි කොටස අන්තරාලය තුන්වෙනි කොටස කියන්නේ ගර්භගෘහය කියලා මේ කොටස කියන්නේ පිට මණ්ඩපය කියලා ඉස්සරහම තියෙන සඳකඩ පානක් මේ සඳකඩ පානේ විශේෂත්වය තමයි නෙළුම් මලක් සහ ලියවැලක් පමණයි තියෙන්නේ නෙළුම් මල ලෝටස් එකකුයි ලියමලයි ලියවැල ඉතින් මේ කොරවකැලේට භාවිත කරලා තියෙන ගජසිංහ රූපය ගජසිංහ රූපය ගජසිංහ රූපය කියලා කියන්නේ සිංහයාගේ කඳ කොටසයි ओके दोस्तों, ये जो है गज सिंह एंट्रेंस में रखा हुआ है, इसमें लायन का बॉडी और एलिफेंट का हेड, ये दोनों मिला के बनाया हुआ है, इसको गज सिंह बोलते हैं। हाँ जाती सहा जातीय सौभाग्य सिंहागिन जातीय कथागिन तमा सौभाग्य दास का लायन का मतलब है जो नेशन का है और अता मतलब एलिफेंट का है प्रोस्पेरिटी। हाँ हाँ වැදගත් නිර්මාණයක් කරන මේ ගල් කුළුණු දෙක හා මේකට කියනවා ත්‍රිත්ව කුළුණු කියලා ත්‍රිත්ව කුළුණු කියලා හා ත්‍රි ටවර්ස් හා හා ත්‍රිත්ව කුළුණු කියන්නේ එකම ගලේ වෙන්නවන ආකාරයෙන් ගල් කුණු තුනක් එකට නිර්මාණය කළ නිසා මේකට කියන්නේ ත්‍රිත්ව කුළුණු කියලා එකම ගලේ වෙන්නවන ආකාරයෙන් ගල් කුණු තුනක් එකට නිර්මාණය කළා වෙන්නවන එකම ගලේ කොටක් ගල් කුණු තුනක් වෙන්නලා තියෙනවා හා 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 ඕකේ ඉතින් මේක මේ ගල් කුණුන ඉන්දියාවෙන් ආපු ගණේෂ්වරාචාර්ය ශිල්පියා නිර්මාණය කරා කියලා හා හා हिंदु भक्ति के निशा में गलकुंड मुनाथ तोड़े कृष्ण नटराजा मालवा पीटने के निशा गोपाल वगे हिंदू संकल्प गुडक के दौरान। दोस्तों ये जो है अभी वो कार्विंग से जो किया हुआ है सारा इंडियन कंसेप्ट के हिसाब से बनाया हुआ है। ये नीचे है भारत भरतनाट्यम नटू तो गुडक में विस्तृत इंडिया संबंधे ये जो है ये श्रीलंकन बहुत सबसे बेस्ट और टैलेंटेड मूर्ति वाले ने बनाया हुआ है श्रीलंकन, और वेयर एस ये इंडियन का वो जो आया हेड ने बनाया हुआ है। ये एक्चुअली संडे स्कूल का एक संडे स्कूल है यहाँ पे, और वो बच्चे को ये अपना हिस्टोरिकल प्लेसेस दिखाने के लिए एनुअल ट्रिप लेके आए हुए हैं। वो प्रिंसिपल थेरो और टीचर्स और सर्स
एंड देन ऑल्सो बच्चों को लेके आए हुए हैं यहाँ पे, तो उनको पढ़ाने के लिए, सिखाने के लिए श्रीलंकन हिस्ट्री के बारे में और ये जगह का इम्पोर्टेंस क्या है, इनका सिलेबस में होते हैं हमारा, हम जब बचपन में था तभी भी हमारा सिलेबस में ये स्टोरीज थे, तो वही अभी चल रहा है, बच्चों को सिखा रहे. What are you seeing, Atik? See, I'm seeing something called hieroglyphics. Hieroglyphics. Yeah, the uncle explained about this sort of a stone. In olden times, hieroglyphics are like a sort of a language which was used in a very, very long back. Mm. Can you see like these sort of things? Writings, no? Yeah, you can see. They were, instead of like wrote from like pens or pencils like now, they actually carved it in sort of stones. Mm. Antarale. Okay, okay. ये रजतुमा सिंह रजतुमें ओके ओके. सो इवन यहाँ पे बोला हुआ है कि वो उसका वाइफ है किंग का, उसने हिंदू वाइफ है, तो इसीलिए उसके लिए ऐसे भगवान का रखा हुआ है इधर पूजा करने के लिए. गर्भगृह है. हाँ हाँ. All these are made of black stone, kalu kalu. सेवन हंड्रेड ईयर्स ओल्ड, 700 साल पुराना है ये सब. ओहो, ये ब्रिक्स गडोलिंग हदला तीन ने. ओके साहब बोल रहे हैं कि ये पूरा ब्रिक से बनाया हुआ है और पूरा प्रतिमा ब्यूटीफाई किया हुआ है, पूरा गोल्ड कलर का पेंट लगा के ब्रिक के ऊपर. बिलमास देखकर साहब का बहुत बड़ा कार्य बाकी तो तेज आने तो बात दवा सब पेंट कराने लेकिन ये तो तुम्हें मिनिंग मार कर के नहीं हिंदी आ रहा है ये कार्य में बड़ा देव हो प्रतिमा आवास है बुद्ध बिलमास दोस्तों साहब ये बोल रहे हैं कि ये जो प्रतिमा है हमारा नॉर्मल जो प्रतिमा है जैसा नहीं है क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा तेजस मतलब ज्यादा वो किंग्स का जो होता है ना पावर वगैरह वो पावरफुल दिखता है वेयर शांति नहीं है ये प्रतिमा का तो शांति होना चाहिए नॉर्मली बुद्धिस्ट टेम्पल्स का तो इसीलिए पूरा हिंदू नेचर आया हुआ है. मकर तोरणे सियुम कैटम तीन तनिकर कलकलम तीयने हिंदू बलपैम निसा तमय देव रूपत मकर तोरण बुद्ध बिल महासरी हेरिंगे मिलती. हां हां. तो ये जो लॉर्ड बुद्धा के हेड के ऊपर जो रखा हुआ है सिरस के ऊपर जो रखा हुआ है तोरण नॉर्मली लॉर्ड हम लोग ऐसा कुछ बनाते ही नहीं है और ये डेकोरेशन हिंदू सिस्टम कल्चर के हिसाब से बनाया है वो भी ब्लैक स्टोन से इसीलिए हिंदू कल्चर की वजह से ही ऐसा ऊपर से आया है बहुत अलग है इसीलिए ये लॉर्ड बुद्ध का प्रतिमा बहुत बहुत चेंज्ड है इट्स नॉट एज यूजुअल वन विच इज एक्चुअली सेम एज इंडियन कल्चर लॉर्ड बुद्धास प्रतिमा लाइक स्टैचू. मैं बुद्ध प्रतिमा से गडोल निर्माण के लिए विशेष बदाम को रत्तरान आलेप कर दिए ने पिलिमा से उससे रियान दोला हाई रियान दोला हाई रियान का मतलब रियान की आने गडोल मनुष्य के मैं वाला भी थी मैं मैं ओके डी का हमारा इधर सामान्य रेना कटा. हाँ रियान मतलब वन एंड हाफ और इतना हाथ का लेवल है और ऐसा 12 हाइट है ये. हाँ हाँ सरियान दोला हाई आसन का में वीर आसन का वीरासन है. हाँ मुद्रा व समाधि मुद्रा समाधि मुद्रा. हाँ हाँ संप्रदाय पल्लव संप्रदाय पल्लव संप्रदाय. ओके ओके वेरी नाइस. चालीय रत्नायक महात्म्य अविल्ला मे गडला दिने पंचले इन श्री कृष्ण देवालय कपमात्य तमय वेचर विस्तर कोडा कबडकी हुए. दोस्तों चालीय वीररत्न महात्म्य साहब हमको इतना सब कुछ सिखाया हमें बता दिया बहुत शुक्रिया बहुत स्तुति मगे प्रेक्षक के विभिन्न है ना अपने बहुत स्तुति में विस्तृत बनाए बोल.
गडला देनी टेम्पल जो कैंडी में है वो इंडियंस और श्रीलंकन्स का जो संबंधी था पुराना जमाने से 1344 उस टाइम पे से लेके आज तक जो रिलेशनशिप था इंडिया और श्रीलंका वो यहाँ आने के बाद आपको महसूस होगा, फील हो जाएंगे यहाँ का आर्ट्स वगैरह देख के आपको, और इंडिया श्रीलंका का संबंधी जो था उसके लिए ये एविडेंस है। और एक कहावत है, अंदर हम एक प्रेस के साथ बात किए थे, हामद्रो हमको बताया कि ये पीलीमतला ये जो यहाँ पे आजू बाजू में जो भी लोग रहते हैं वो कहीं ना कहीं वो इंडियन लोगों को कनेक्टेड लोग रहते हैं, उनका कला उनका भाषा बहुत कुछ मिला हुआ है। आपको वो कपू महात्या बताए ना इंडिया से जो लेके आए हैं यहाँ पे जो भी कला लोग मतलब मूर्ति वाले सब लोग इंडिया से आए हुए, उनका फैमिलीज वापस गए नहीं, वो लोग यहाँ पे रहते थे और उनका फैमिलीज वो लोग श्रीलंकन के साथ शादी हुए हैं, उनका बच्चे हैं, वैसे कहीं ना कहीं तो कनेक्शन होते हैं ये इंडियन संभव को। और एक बहुत इम्पोर्टेंट चीज हमको हामद्रो ने बताया है, हामद्रो को पता नहीं अमरावती कहाँ है गर्ग इंडिया में, तो हामद्रो ने बोला कि अमरावती में वो तेरो रहते थे जहाँ पे ये टेम्पल बनाने के लिए इनिशिएट किया है ना, वो तेरो अमरावती में रहते थे। तो अभी देखो कनेक्शन कैसा है, यहाँ का ये हेड मूर्ति है ना मूर्ति वाला वो विजयनगर का है, अमरावती में वो टेम्पल है और ये टेम्पल दोनों मोस्टली सेम ऐसे लग रहा है, कल्चर वाइज भी सेम लग रहा है। तो अमरावती का वो टेम्पल बनाया हुआ है ना वो तेरो, उस वो तेरो ने इनवाइट किया है विजयनगर का वो मूर्ति वाले को कि श्रीलंका में भी हम ऐसे कुछ बनाएंगे करके, तब जाके यहाँ पे आके ये श्रीलंका में ये बिल्डअप हो गया। देखो दोस्तों कि अमरावती किधर है और विजयनगर किधर है, कितने आजू बाजू में रहते हैं, इसीलिए ये स्टोरी सच भी हो सकता है। तो मुझे लगता है आपको यहाँ आना चाहिए, देखना चाहिए। तो अमेजिंग सुंदर इंडिया हमेशा इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके आते, जल्दी मिलते हैं वापस, बाय।